हेलो फ्रेंड्स, देखिए मेरे घर एक नया मेहमान आए हैं। चिड़िया है दो, कितनी क्यूट है। रंग बिरंगी चिड़िया हैं ये लोग। और सिंगिंग बर्ड भी है इसमें, लेकिन अभी तो आई है तो अभी नहीं गा रही है, नहीं बोल रही है कुछ भी। कल से बोलना स्टार्ट करेगी। तुझको ना देखूं तो जी घबराता है, तुझको ना देखूं तो जी घबराता है। देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है, देख के तुझको दिल को मेरे चैन आता है। ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है, ये कैसा रिश्ता है, कैसा नाता है। देख के तुझको दिल को मेरे